अस्सलाम वालेकुम। आज की हमारी न्यू रेसिपी है रेस्टोरेंट स्टाइल ग्रीन चिकन कढ़ाई, जिसके अज्जा हैं 1 मीडियम स्लाइस प्याज, दही 1 कप, जिंजर गार्लिक पेस्ट 2 टेबलस्पून, ब्लैक पेपर 1 टेबलस्पून, वाइट पेपर 1.5 टेबलस्पून, धनिया पाउडर, इसमें डलेगा क्रश्ड धनिया और ज़ीरा भुना हुआ होगा जो कि, और नमक। उसके अलावा इसका मेन इंग्रेडिएंट है हरा धनिया लेंगे आप हाफ गड्डी, पुदीना लेंगे हाफ गड्डी, हरी मिर्चें लेंगे 3 से 4 अदद और इसका पेस्ट बना लेंगे। अब एक पैन में आपने चिकन फ्राई करनी है और उसमें नमक शामिल कर देना है। चिकन को आपने इतना फ्राई करना है कि उसका कलर जो है वो गोल्डन ब्राउन हो जाए। जैसे ही चिकन गोल्डन ब्राउन हो जाएगी आपने उसे डिश आउट कर लेना है और उसी ऑयल में आपने शामिल करना है लहसुन अदरक पेस्ट, प्याज का पेस्ट जो हमने बनाया था। उसके अलावा उसको आपने अच्छी तरह से भूनना है। जैसे ही प्याज इतनी भुन जाए कि उसमें से स्मेल ख़त्म हो जाए प्याज की, तो आपने उसमें दही शामिल करना है और उसको दोबारा से स्टर फ्राई करना है। उसमें आपने तमाम मसालजात शामिल करने हैं और पेस्ट शामिल करना है हरे धनिया, पुदीना और हरी मिर्चों का, और उसको आपने अच्छी तरह से सौते कर लेना है। इसमें मैंने थोड़ा सा ग्रीन लहसुन जो होता है वो भी शामिल किया था। अगर आपके पास नहीं है तो आप नहीं करें। और इसमें आपने चिकन शामिल करनी है और इसको अच्छी तरह से जो है वो फ्राई करना है या भूनना है। जैसे ही ये भुन जाए आपने इसको गार्निश कर देना है हरी मिर्च और अदरक के साथ। तो लीजिए हमारी इस रेस्टोरेंट स्टाइल सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ चिकन कढ़ाई तैयार है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में। तो मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।